Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. First year mathematics ke chapter sequences and series ka aaj third lecture hai. In last lecture, we saw that arithmetic progression is a progression in which the difference between every two consecutive terms remains same throughout the sequence. Or in other words, you can say that arithmetic progression is a progression in which every term is obtained by adding a fixed number to the preceding term. In arithmetic progression, we denote the first term by small a, the common difference between the terms is denoted by small d, the number of terms in the sequence is denoted by small n, and the nth term of the sequence is denoted by tn. And the formula for the nth term is tn is equals to a plus n minus 1 into d. We also solved question number 3 part 1, question number 5 and question number 7 of exercise 6.1 in our last lecture. In today's lecture, we will solve some more questions of exercise 6.1. Let's see question number 8. The question says, is 83 a term of the sequence 1, 4, 7, 10 and so on? In this sequence, we have to check whether 83 is sequence ka part hai ya nahi hai. Kabhi bhi agar hume check karna ho ki koi number kisi sequence ka part hai ya nahi hai, hum iske liye find out karte hain position of that number. It means we have to find out the value of n for this particular number. Kyunki agar 83 is sequence ka part hoga, to lazmi taur pe ye number kisi position pe maujood hoga. And that position will be represented by n. As the sequence is given to you, you can easily write the first term of the sequence, which is 1 here. Common difference can be calculated by subtracting the first term from the second term. So 4 minus 1 is equals to 3. We suppose that 83 is the term at nth position in this sequence. Yani 83 tn ke barabar hai. So we write here tn is equals to 83. Formula to find out the nth term is tn is equals to a plus n minus 1 into d. Ye wahi formula hai jo humne last lecture mein bhi questions ko solve karne ke liye use kiya tha. Tn ko replace kar dijiye 83 se. 1 will be replaced by 1. A will be replaced by 1 plus n minus 1 d will be replaced by 3. इस इक्वेशन को सिंपलीफाई करते हैं 83 इज इक्वल्स टू 1 प्लस 3 टाइम्स n इज 3n माइनस 3 टाइम्स 1 इज 3 सो 83 इज इक्वल्स टू 1 माइनस 3 विल बिकम माइनस 2 तो 3n माइनस 2 3n इक्वालिटी के एक साइड पे एज इट इज 83 प्लस 2 3n इज इक्वल्स टू 83 प्लस 2 विल बिकम 85 सो n इज इक्वल्स टू 85 डिवाइडेड बाय 3. So when you divide 85 by 3, you will get the answer 28 whole 1 upon 3. You can see that it is a fraction. It is not a positive integer. And n must be a positive integer because it shows the position of this number in the sequence. N position ko show karta hai. Aur hume malum hai position hamesha positive integer hogi. Kyunki jahan se sequence start hoga, to first position 1 से denote की जाएगी, second position 2 से denote की जाएगी. So, यहाँ fractional position का कोई sense नहीं बनता, हम ये नहीं कह सकते कि कोई number जो है half position पे मौजूद है, कोई number 5 upon 2th position पे मौजूद है, इसी तरह से ना ही हम कह सकते हैं कि कोई number minus 5th position पे मौजूद है, या minus 3rd position पे मौजूद है. Position is always given by a positive integer. So, as the answer is in fractional form, so we can say that there is no position for 83 in this sequence. Or in other words, you can say that 83 is not a part of this sequence. Because agar 83 is sequence ka part hota, to uske liye koi na koi position yahan par hamare paas aa rahi hoti positive integer form mein. और लेकिन यहाँ पे चूंकि फ्रैक्शनल फॉर्म में n आ रहा है, तो इसका मतलब कि 83 इस सीक्वेंस का पार्ट नहीं है. The next question is question number 9.
The question says, how many numbers are there between 256 and 789 that are divisible by 7? अब देखिए यहाँ पे ना ही कोई arithmetic progression दी गई है, ना ही कोई n या tn given है, ना ही first term है, ना ही common difference है. Simple language में question आपको दिया गया है कि आपको 256 और 789 के दरमियान वो तमाम numbers, उन numbers की तादाद मालूम करनी है जो number 7 से divide होते हैं. अब एक तरीका तो ये है कि आप 256 से 789 तक के दरमियान जितने भी नंबर 7 से डिवाइड होते हैं उनको लिखें और फिर देन उनको काउंट करें, लेकिन डेफिनेटली इट इज़ नॉट पॉसिबल, एक बहुत लंबा काम है. इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए वी विल यूज़ द टेक्निक ऑफ अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, क्योंकि बेसिकली जब आपको 7 से डिवाइड होने वाले नंबर्स मालूम करने हैं, इट मीन्स वो नंबर्स एक्चुअली क्या होंगे, मल्टीपल्स ऑफ 7 होंगे. जो नंबर जिस नंबर के फैक्टर में 7 मौजूद होगा वही नंबर एक्चुअली 7 से डिवाइड हो सकेगा. तो जिस तरह से 7 का टेबल आप स्टार्ट करते हैं, 7 1s are 7, देन 7 2s are 14, किस तरह से आया 7 plus 7 is equals to 14, देन 7 3s are 21, 14 plus 7 is 21, हर दो नंबर्स के दरमियान 7 7 का डिफरेंस होता है. तो एक्चुअली वही हम काम यहाँ पे करेंगे कि एक प्रोग्रेशन बनाएंगे और हर नंबर के दरमियान 7 का डिफरेंस होगा. बट फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू सी कि वो प्रोग्रेशन स्टार्ट कहाँ से होगा. देखिए आपको जो नंबर्स की लिमिट दी गई है वो है 256 से 789 के दरमियान के नंबर्स. जब आप चेक करेंगे, चेक करके आप कैलकुलेटर से देख सकते हैं कि वेन यू डिवाइड 256 बाय 7 तो ये कम्प्लीटली डिवाइड नहीं होगा. 256 के बाद नेक्स्ट नंबर है 257, वो भी 7 से डिवाइड नहीं होता. 258 भी 7 से डिवाइड नहीं होता, पर जब आप 259 को डिवाइड करेंगे तो वो कम्प्लीटली डिवाइड हो जाएगा 7 से, बिकॉज 7 times 37 is 259. तो फर्स्ट नंबर विच इज़ कम्प्लीटली डिविजिबल बाय 7 आफ्टर 256 इज 259. इट मीन्स के फर्स्ट नंबर ऑफ द प्रोग्रेशन विल बी 259. अब इसके बाद अगला नंबर कैसे आएगा? अगला नंबर इसी नंबर में 7 प्लस करने से आएगा, क्योंकि ये 7 का टेबल चल रहा है, 7 के मल्टीपल्स चल रहे हैं. तो 259 plus 7 विल बी द नेक्स्ट नंबर, दिस इज 266. जब आप 266 को चेक करेंगे 7 से डिवाइड करेंगे तो देखिएगा ये कम्प्लीटली डिवाइड हो जाएगा 7 से. सिमिलरली नेक्स्ट नंबर किस तरह से आएगा? 266 में आप फिर 7 ऐड करेंगे, यू विल गेट 273. 273 को भी जब आप चेक करेंगे तो ये कम्प्लीटली डिवाइड हो जाएगा 7 से. इसके बाद नेक्स्ट नंबर इज 280. 280 किस तरह से आया? 273 में फिर आपने 7 ऐड किया तो आपको मिला 280. 280 इज ऑल्सो कम्प्लीटली डिविजिबल बाय 7. तो ये तमाम कौन से नंबर्स चल रहे हैं, किन नंबर्स का सीक्वेंस चल रहा है? वो नंबर्स जो 7 से कम्प्लीटली डिविजिबल हैं. पहला नंबर हमने फाइंड आउट कर लिया 259, और उसके बाद हर नेक्स्ट नंबर आ रहा है 259 में 7 ऐड करने से. सिमिलरली लास्ट टर्म ऑफ द प्रोग्रेशन होगी 784. अब ये हमें किस तरह से पता चलेगा? देखिए जो लिमिट है आपके पास, फाइनल लास्ट एंडिंग नंबर है, दैट इज 789. लेकिन 789 भी 7 से कम्प्लीटली डिवाइड नहीं होता. तो 789 से पहले वाला नंबर 788 भी नहीं होता, 787 भी नहीं, 786 भी नहीं, 785 भी नहीं. जो लास्ट नंबर 789 से पहले 7 से कम्प्लीटली डिवाइड होता है, दैट नंबर इज 784. अब 784 को जब आप 7 से डिवाइड करते हैं तो आप देखिए ये कम्प्लीटली डिवाइड हो जाएगा. तो लास्ट नंबर बिफोर 789 विच इज़ कम्प्लीटली डिविजिबल बाय 7 इज 784. तो इट मीन्स लास्ट टर्म इस सीक्वेंस का होगा 784. फर्स्ट नंबर था 259 और लास्ट नंबर है 784, और ये तमाम नंबर 259 से 784 के दरमियान जो आ रहे हैं ये एक सीक्वेंस, अर्थमेटिक सीक्वेंस क्रिएट कर रहे हैं. अब आपके पास जब ये अर्थमेटिक सीरीज आ गई, अर्थमेटिक सीक्वेंस आ गई, तो अब क्वेश्चन आपके पास बिल्कुल सिंपल है. आपको नंबर ऑफ टर्म्स मालूम करनी है कि इस पूरे प्रोग्रेशन में कितनी टर्म्स हैं. तो फॉर्मूला आपके पास nth टर्म का मौजूद है, tn is equals to a plus n minus 1d. यू कैन ईजिली राइट डाउन द फर्स्ट टर्म ऑफ दिस सीक्वेंस. फर्स्ट टर्म इज 259. अब यहाँ पे देखिए 256 फर्स्ट टर्म नहीं है, कीप इट इन योर माइंड कि 256 फर्स्ट टर्म नहीं है, 259 फर्स्ट टर्म है, क्योंकि आपको वो टर्म लिखनी है, वो सीक्वेंस बनानी है जो 7 से डिविजिबल हो. तो यहाँ 256 7 से डिविजिबल नहीं है, जो फर्स्ट नंबर 7 से डिविजिबल है दैट इज 259. तो फर्स्ट टर्म ऑफ द सीक्वेंस इज 259. कॉमन डिफरेंस बिटवीन द नंबर्स इज 7, क्योंकि 7 के मल्टीपल्स आपको फाइंड आउट करने थे तो कॉमन डिफरेंस इनके दरमियान 7 है.
nth term means last term is 784. Again ये देखिएगा कि 789 इसकी nth term नहीं है, last term नहीं है. Last term वो होगी जिस progression का part हो, और progression का part होने के लिए जरूरी है कि 7 से divisible number हो. तो वो number जो 789 से पहले आ रहा है, last number जो कि 7 से divide हो सकता है, वो 784 है. So last term of this progression is 784. You have to find out the number of terms from 259 to 784. इस नंबर n को फाइंड आउट करेंगे हम बाय यूजिंग द फॉर्मूला ऑफ nth टर्म. tn इज इक्वल्स टू a प्लस n माइनस 1d. अब आप बहुत से क्वेश्चंस में ये फॉर्मूला यूज कर चुके हैं. यहां पे आप सिंपली वैल्यूज इंसर्ट कीजिए. tn की जगह 784, a की जगह 259 प्लस n माइनस 1d विल बी रिप्लेस्ड बाय 7. इस इक्वेशन को आप पिछले क्वेश्चंस में जिस तरह से हमने सॉल्यूशन किया है कंप्लीटली आप सॉल्व करके इसका आंसर फाइंड आउट करेंगे तो आंसर विल बी 76. यहां मैंने डायरेक्टली दो स्टेप्स में कर दिया है, आप इसको वन बाय वन स्टेप वाइज कीजिएगा बिल्कुल पिछले क्वेश्चंस की तरह. उन क्वेश्चंस को आप फॉलो कर सकते हैं. यहां पे जो हमने आंसर फाइंड आउट किया, आंसर इज n इज इक्वल्स टू 76. इट मींस देयर आर टोटल 76 नंबर व्हिच लाइज बिटवीन 256 एंड 789 एंड व्हिच आर एग्जैक्टली डिविजिबल बाय 7. तो अब आपने देखा कि हमने क्वेश्चन जो बिल्कुल एक जनरल लैंग्वेज में हमें दिया हुआ था उसको हमने किस तरह से अर्थमेटिक प्रोग्रेशन की टेक्निक यूज करके सॉल्व किया है, और ये इस तरह के क्वेश्चन नेक्स्ट एक्सरसाइजेस में भी आप देखेंगे. आई होप कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया था. इस क्वेश्चन में कुछ भी नया नहीं था, सिर्फ एक ट्रिक ये थी कि आपको वो प्रोग्रेशन बनानी थी जिसके थ्रू आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करना था. नाउ सी क्वेश्चन नंबर 11 ऑफ द एक्सरसाइज. The question says, show that the sum of the p plus qth term and the p minus qth term of an AP is equal to twice the pth term. It means that कि किसी भी progression की p plus qth term और p minus qth term का sum pth term के twice के बराबर है, यानी two times pth term के बराबर है. अब पहले तो हमें ये देखना है कि p plus qth term कौन सी term होगी, p minus qth term कौन सी term होगी, और pth term कौन सी term होगी. देखिए जिस तरह से आपके पास nth term का formula है a plus n minus 1 into d, nth term किसको represent करती है, the term which is present at nth position, and nth position means any arbitrary position in the sequence. n कोई भी number हो सकता है progression का. इसी तरह से आप किसी भी और number से position को denote कर सकते हैं. जिस तरह से n position पर कोई value मौजूद होगी, इसी तरह से progression में जो p position है उस पर भी कोई value मौजूद होगी. n जैसे कोई position होगी, इसी तरह से कोई position p भी हो सकती है, कोई position p plus q भी हो सकती है, कोई position p minus q भी हो सकती है. सारे जो subscripts हैं ये position को denote कर रहे हैं. इसमें करना सिर्फ ये है कि जैसे आपके पास nth टर्म का फॉर्मूला है तो वहां पे जहां जहां n आ रहा है pth टर्म के लिए आप n को p से रिप्लेस कर देंगे. सो tp कैन बी रिटन एज a प्लस p माइनस 1 इनटू d. इसी तरह से अगर आपको p प्लस qth टर्म फाइंड आउट करनी है तो आप n को रिप्लेस कर देंगे p प्लस q से. सो दिस विल बिकम a प्लस p प्लस q माइनस 1 इनटू d. और p माइनस qth टर्म के लिए आप n को रिप्लेस कर देंगे p माइनस q से. nth टर्म के फॉर्मूले में n विल बी रिप्लेस्ड बाय p माइनस q. सो द फॉर्मूला बिकम्स tp माइनस q इज इक्वल्स टू a प्लस n विल बी रिप्लेस्ड बाय p माइनस q माइनस 1 इनटू d. तो ये आपके पास pth टर्म, p प्लस qth टर्म और p माइनस qth टर्म आ जाएगी. अब प्रूफ आपको करना है कि सम ऑफ p प्लस qth टर्म एंड p माइनस qth टर्म इज टू टाइम्स द pth टर्म. प्रूफ करने के लिए हम इस इक्वेशन की लेफ्ट हैंड साइड कंसीडर करते हैं. लेफ्ट हैंड साइड इज p प्लस qth टर्म प्लस p माइनस qth टर्म. अब tp प्लस q की वैल्यू आपके पास मौजूद है a प्लस p प्लस q माइनस 1 इनटू d. तो इस वैल्यू को आप रिप्लेस कर दीजिए tp प्लस q की जगह पे. देन प्लस इसी तरह से tp माइनस q की जो वैल्यू आपके पास मौजूद है उसको रिप्लेस कर दीजिए यहाँ पे. a प्लस a विल बिकम 2a. नाउ इन दोनों वैल्यूज में देखिए यहाँ आपके पास d कॉमन है, तो ये d दोनों टर्म्स से कॉमन लेके मैंने यहाँ लिख दिया है बाहर ब्रैकेट के. जो अनकॉमन टर्म्स हैं दोज विल बी रिटन इन ब्रैकेट्स p प्लस q माइनस 1 प्लस p minus q minus 1, this is written here.
अब यहां देखिए प्लस क्यू एंड माइनस क्यू, दीज क्यूज विल बी कैंसल्ड आउट, पी प्लस पी विल बिकम टू पी, माइनस वन विल बिकम माइनस टू, टू ए एज इट इज प्लस टू पी माइनस टू एंड डी एज इट इज. अब यहां देखिए 2a as it is, next step में हम क्या करेंगे, इस bracket से 2 common ले लीजिए, you will have p minus 1 as uncommon term, d as it is. अब इन दोनों terms में भी 2 is common, तो इस 2 को common ले लीजिए, you will have a plus p minus 1 into d. अब ये term जो within the bracket है, इसको देखिए, a plus p minus 1 into d, this is equal to the pth term of the progression. तो इसको आप 2 टाइम्स टी पी लिख सकते हैं और यही आपको प्रूफ करना था, यही आपकी राइट हैंड साइड थी. इट मींस दैट यू हैव प्रूफ दैट द सम ऑफ पी प्लस क्यूएथ टर्म एंड पी माइनस क्यूएथ टर्म इज इक्वल्स टू 2 टाइम्स द पीएथ टर्म. सो द क्वेश्चन हैज बीन प्रूव्ड. कम टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, दिस इज क्वेश्चन नंबर 13 ऑफ एक्सरसाइज 6.1. द क्वेश्चन सेज इफ बी सी पी क्यू आर इन ए पी, prove that b plus r is equals to c plus q is equals to 2p. It is an important question. और इस question को start करने से पहले थोड़ा सा हम पिछले lecture की तरफ जाएंगे. In last lecture, we saw that the standard form of arithmetic progression can be written as a plus d, a plus 2d, and the last term a plus n minus 1 into d. यहाँ देखिए हमने देखा था कि अर्थमेटिक प्रोग्रेशन की फर्स्ट टर्म को हम ए से रिप्रेजेंट करते हैं, द नेक्स्ट टर्म इज ऑब्टेन्ड बाय एडिंग कॉमन डिफरेंस डी टू द फर्स्ट टर्म, यानी सेकेंड टर्म इज ए प्लस डी, थर्ड टर्म इज ऑब्टेन्ड बाय एडिंग डी इन टू द सेकेंड टर्म, सो दिस विल बिकम ए प्लस टू डी. सिमिलरली द थर्ड टर्म, फोर्थ टर्म इज ऑब्टेन्ड बाय एडिंग डी टू द थर्ड टर्म, so the fourth term is a plus 3d. similarly the last term is a plus n minus 1 into d. अब आप यहां देखिए progression आपको दिया गया है, first term is b, तो हमने क्या कहा कि consider an arithmetic progression with first term b. यहां चूंकि first term b given है तो हम यहां उसको a से के बजाय b से represent करेंगे first term को. फर्स्ट टर्म इज बी, कॉमन डिफरेंस इज स्टिल डिनोटेड बाय डी. जब फर्स्ट टर्म किसी प्रोग्रेशन की बी है और सेकेंड टर्म सी है, तो सी को हम लिख सकते हैं बी प्लस कॉमन डिफरेंस डी, बिकॉज सेकेंड टर्म इज ऑब्टेन्ड बाय एडिंग कॉमन डिफरेंस टू द फर्स्ट टर्म. सेकेंड टर्म सी इज इक्वल्स टू बी प्लस डी. अब थर्ड टर्म कैसे आएगी, P will be obtained by D in the second term. अब second term है B plus D. उसमें जब आप एक और D add करेंगे, this will become B plus 2D. जैसे यहाँ पर standard form में first term A है, second A plus D, तो third term A plus 2D थी. तो यहाँ जो third term है आपके पास P, this will become B plus 2D. इसी तरह से fourth term of the progression is Q. So Q will be equal to B plus 3D. Q is equals to B plus 3D. And the fifth term of the progression is R. So R will be equal to B plus 4D. B plus 4D. C is B plus D. P is B plus 2D. Q is B plus 3D. R is B plus 4D. These all are the consecutive terms of the given arithmetic progression. Now you have to prove that b plus r is equals to c plus q is equals to 2p, जो मैंने यहाँ लिखा हुआ है. अब वन बाय वन हम तमाम वैल्यूज को सॉल्व करेंगे. फर्स्ट ऑफ ऑल b plus r को सॉल्व कीजिए. b plus r, अब b फर्स्ट टर्म है, एज इट इज लिखी जाएगी, प्लस r मीन्स b plus 4d, तो r को आप रिप्लेस कर दीजिए b plus 4d से. तो b plus r किसके बराबर आ जाएगा, b plus b is 2b plus 4d, यानी b plus r is actually equal to 2b plus 4d. So this is equation number 1. अब इसके बाद जो दूसरी वैल्यू है c plus q, इसको सॉल्व करते हैं. c
सी प्लस क्यू सी बराबर है बी प्लस डी के, देखें यहाँ पे सी बराबर है बी प्लस डी के और क्यू बराबर है बी प्लस थ्री डी के, तो यहां हमने सी की जगह लिखा बी प्लस डी, देन दिस प्लस सिंबल एंड क्यू इज इक्वल्स टू बी प्लस थ्री डी, बी प्लस बी विल बिकम टू बी एंड डी प्लस थ्री डी विल बिकम फोर डी, तो सी प्लस क्यू की वैल्यू आपके पास आ गई टू बी प्लस फोर डी, से दिस इज वैल्यू नंबर टू। अब इसी तरह से जो लास्ट वैल्यू है दिस इज टू पी, टू टाइम्स पी, टू टाइम्स पी, पी इज इक्वल्स टू, यहां देखिए पी की वैल्यू थी बी प्लस टू डी जो हम टू डी जो हमने फाइंड आउट की थी, तो पी की जगह इस वैल्यू को रिप्लेस कर दीजिए टू टाइम्स बी प्लस टू डी, सो टू टाइम्स बी इज टू बी प्लस टू टाइम्स टू डी विल बिकम 4d, so the value of 2p is 2b plus 4d, say this is value number 3. अब equation 2 और 3 right hand side को देखिए, this is 2b plus 4d, this is also 2b plus 4d और value number 1 को हमने find out की थी, this is also 2b plus 4d, यानी in other words you can say that b plus r की जो value है वही value c plus q की भी है और वही value 2p की भी है, it means that B plus R is equals to C plus Q is equals to 2P. यही आपको प्रूफ करना था, जो कि प्रूफ हो गया है, B plus R is equals to C plus Q is equals to 2 times P. क्वेश्चन नंबर 13 की टेक्निक को यूज करते हुए आप क्वेश्चन नंबर 12 भी सॉल्व कर सकते हैं। अब यहाँ इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए लाजमी है कि आपको डिटर्मिनेंट की एक्सपेंशन का तरीका आता हो, जो कि चैप्टर नंबर 4 में मौजूद है। अगर आप चैप्टर नंबर 4 पढ़ चुके हैं तो आप इसके डिटर्मिनेंट को एक्सपेंड कर सकते हैं, अदरवाइज आपको पहले एक्सपेंशन ऑफ डिटर्मिनेंट की टेक्निक सीखनी होगी और आफ्टर डैट आप ये क्वेश्चन सॉल्व कर सकेंगे। क्वेश्चन आपको खुद सॉल्व करना है, यहाँ पर सिर्फ इस क्वेश्चन में जो कुछ वैल्यूज आपको सीक्वेंसेस से रिलेटेड इंसर्ट करनी है उनका यहाँ पे मैं हिंट दे रही हूँ, इनको मैं एक्सप्लेन कर दूंगी, इन वैल्यूज को आप डिटर्मिनेंट की एक्सपेंशन में यूज करेंगे। क्वेश्चन है, इफ एक्स वाई एंड जेड बी द पीएथ क्यूएथ एंड आरएथ टर्म्स ऑफ एन एपी, शो दैट दिस डिटर्मिनेंट पी क्यू आर एक्स वाई जेड 1 1 1 इज इक्वल्स टू 0। आपको डिटर्मिनेंट एक्सपेंड करना है बाय यूजिंग द टेक्निक्स ऑफ एक्सपेंशन ऑफ डिटर्मिनेंट, जो मैंने आपको बताया चैप्टर नंबर 4 में मौजूद है। सिर्फ जो यहाँ पे आपको एक्स वाई जेड की वैल्यूज इंसर्ट करनी है उनकी वैल्यूज के लिए देखिए यहाँ पे गिवन है कि पीएथ टर्म एक्सपेंशन की एक्स के बराबर है, क्यूएथ टर्म वाई के बराबर है और आरएथ टर्म जो है वो जेड के बराबर है। टी पी को आप लिख सकते हैं ए प्लस पी माइनस वन इंटू डी, जैसे टी एन इज इक्वल्स टू ए प्लस एन माइनस वन इंटू डी होता है, तो टी पी हो जाएगा ए प्लस पी माइनस वन इंटू डी, ये एक्स के बराबर है। इसी तरह टी क्यू विल बी इक्वल टू ए प्लस क्यू माइनस वन इंटू डी, ये वाई के बराबर है और टी आर मीन्स ए प्लस आर माइनस वन इंटू डी, ये जेड के बराबर है। जब आप इस डिटर्मिनेंट को एक्सपेंड करेंगे बाय यूजिंग द प्रॉपर्टीज, तो वहाँ आप एक्सपेंशन के बाद एक्स वाई जेड की जगह इन वैल्यूज को पुट करेंगे तो आप इस क्वेश्चन को प्रूव कर सकेंगे, आंसर आपका 0 के बराबर आ जाएगा। अब यहाँ पे एक्सरसाइज एंड होती है, इसके तमाम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हमने डिस्कस कर लिए हैं जो पेपर के लिहाज से भी इंपॉर्टेंट थे और आपका कॉन्सेप्ट बिल्ड करने के लिए भी इंपॉर्टेंट थे। इसके बाद अब हम स्टार्ट करेंगे अर्थमेटिक सीरीज का टॉपिक अपने नेक्स्ट लेक्चर में इंशाल्लाह। जब तक आप इस एक्सरसाइज के रिमेनिंग क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम अर्थमेटिक सीरीज डिस्कस करेंगे। थैंक यू।